العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين، إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. اس سورہ کا نام ہے سورہ زخرف. زخرف کا معنی ہوتا ہے سونا، سونے چاندی کے زیورات ہی دنیاوی زندگی کا مقصد نہیں ہونا چاہیے. اس حقیقت کو واضح کیا گیا ہے لفظ زخرف کے ساتھ. اس مناسبت سے اس سورہ کا نام سورہ زخرف رکھا گیا. یہ سورہ مکی ہے اور مضمون سے اندازہ ہوتا ہے کہ مکہ کے وسطی دور میں، یعنی درمیانی ایام میں، مکی دور کے درمیانی ایام میں اس سورہ کا نزول ہوا ہے. اس سورہ کا مرکزی مضمون ہے توحید کا اثبات کرنا اور شرک کی نفی کرنا، اسی طریقے سے رسالت کو ثابت کرنا اور رسالت کی مخالفت کی تردید کرنا، اس سورہ کا مرکزی مضمون ہے. حامیم، اس سے پہلے کئی سورتوں کے شروع میں کچھ حروف ایسے لکھے گئے ہیں جنہیں لکھا جاتا ہے ملا کر، مگر پڑھا جاتا ہے کاٹ کاٹ کر، الگ الگ پڑھا جاتا ہے. پڑھنے کو جس کو ہم پڑھ سکتے تھے، لیکن آپ پڑھتے حامیم، ہا الگ پڑھا، میم الگ پڑھا. اس مناسبت سے ایسے حروف کو قرآنی اصطلاح میں حروف مقطعات کہا جاتا ہے، وہ حروف جنہیں الگ الگ کر کے پڑھا جاتا ہے. حروف مقطعات کیا ہے؟ بظاہر اس کا معنی مطلب بیان نہیں کیا جاتا ہے. آپ دیکھے ہوں گے کہ جہاں ترجمہ قرآن ہوتا ہے تو وہاں اس کے نیچے یا تو جگہ خالی ہوتی ہے، یا اسی الفاظ کو یا اسی حروف کو نیچے لکھ دیا جاتا ہے، یا پھر عربی کی بعض تفسیروں میں لکھا ہے واللہ اعلم بمرادہ، اس کا معنی مطلب اللہ ہی جانتا ہے. یہ در حقیقت اللہ کی جانب سے اشارات ہیں، جنہیں آج کی زبان میں کہہ سکتے ہیں کوڈ ورڈ ہیں. کچھ چیزیں تھوڑی سی بول دی جاتی ہیں اور سمجھداروں کے لیے اس سے لفظ سے یا ورڈ سے جو معانی مقصود ہوتے ہیں وہ ان کے ذہنوں میں آ جاتے ہیں. ایسا بھی نہیں ہو سکتا ہے کہ قرآن میں کچھ ایسے الفاظ ہو اس کا کوئی معنی ہی نہیں ہے، ورنہ اس زمانے کے لوگ اعتراض کر سکتے تھے کہ ایسے حروف کے ذکر کرنے کا کیا فائدہ جس کا کوئی معنی مطلب نہیں ہے. اس مناسبت سے بعد مفسرین نے کہا جس سورے میں جو مضامین آئے ہوئے ہوتے ہیں ان مضامین کی طرف ان حروف کے ذریعے سے اشارہ کیا جاتا ہے. جو انسان قرآنی تعلیمات میں درک رکھتا ہے، مہارت رکھتا ہے، وہ انسان اس مفہوم کو سمجھ سکتا ہے. چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا معنی نہیں بتلایا اور صحابہ کرام نے اس کا معنی نہیں بتلایا، اس لیے کوئی مفسر جرأت نہیں کرتا ہے اس کا معنی بتانے کی. علاوہ ازیں پورا قرآن، اس سے پہلے بات آ چکی ہے، پورا قرآن سراپا معجزہ ہے. قرآن مقدس کی 114 سورتیں الگ الگ معجزہ ہیں، ہر سورہ کی الگ الگ آیتیں الگ الگ معجزہ ہیں، ہر آیت کا ہر لفظ معجزہ ہے، اور لفظ حروف سے بنتے ہیں تو ہر لفظ کے ہر حرف کو الگ الگ معجزہ تصور کیا جاتا ہے. اسی معجزہ کی وضاحت کے لیے اس قسم کے حروف بعض سورتوں کے شروعات میں آئے ہیں. معجزہ کا معنی ہی ہوتا ہے جس کے اختیار کرنے سے یا جس کے پورے طور سے معنی مطلب کے سمجھنے سے عام طور سے انسان قاصر رہ سکتا ہے، عاجز و درمادہ رہ سکتا ہے، ویسا عمل کوئی کر نہیں سکتا. اس مناسبت سے یہ معجزات میں سے معجزہ ہے. یہی وجہ آپ دیکھیں گے جہاں بھی حروف مقطعات کا تذکرہ ہے
उसके फौरन बाद कुरान का जिक्र है। काफ वल कुरानिल मजीद, यासीन वल कुरानिल हकीम, हामीम वल किताबिल मुबीन। तो जहाँ भी इन हरूफ का तस्किरा है उसके फौरन बाद कुरान का जिक्र है। मतलब हुआ कि पूरा कुरान अगर मौजूदा है तो उसका हर हर्फ भी मौजूदा ही है। इस मौजूदा को तस्लीम कर लो और बात आगे बढ़ाओ। वल कुरानिल मुबीन, कसम है कुरान मुबीन की। कुरान वल किताबिल मुबीन, कसम है किताब मुबीन की। कुरान मजीद को अल्लाह ने बाज़ाब्ता किताब कहा है। पूरी दुनिया में अगर किसी किताब को किताब कहलाने का हक हासिल है तो ये कुरान है। क्योंकि कोई भी राइटर और मुसन्निफ किताब लिखता है, जब उसका दूसरा एडिशन शाये करना चाहता है उसमें कुछ कमी करता है, कुछ बेशी करता है। क्यों? कि अभी उसका जहन में कुछ मफहूम था, बाद में उसके जहन में कुछ मफहूम आया, उसमें तब्दीली करने का मुसन्निफ को हक रहता है। कुरान मजीद एक ऐसी किताब है कि जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने लोहे महफूज में लिखवाया, फिर वहाँ से नकल करवाया, जिब्रील अमीन ने रसूल अमीन को सुनाया, रसूल अमीन ने सहाबा कराम को पढ़ाया और लिखाया, उसी अंदाज से पूरा कुरान आज तक मौजूद है और क़यामत तक मौजूद रहेगा। इस मुनासिबत से किसी किताब को किताब कहलाने का अगर हक हासिल है तो हकीकत में कुरान ही को किताब कहलाने का हक है। किताब क्या कि ये बताया गया कि इस्लाम में इल्म सीना बसीना की कोई हैसियत नहीं है। अगर दिल से इंसान का इल्म ट्रांसफ़र हो सकता है तो उसकी मुनाफिकत भी ट्रांसफ़र हो सकती है, उसका कुफ्र भी ट्रांसफ़र हो सकता है, उसका मर्द और उसकी बीमारियां भी ट्रांसफ़र हो सकती है। हिकदो हसद, बुगदो इनाद, जलन, कीना, गबट, जितनी भी ख़राब चीज़ें उसके दिल में है तो ख़राब चीज़ें भी उसकी निकल के दूसरे इंसान के जहन में और दिलो दिमाग में समा सकती है। इसलिए इल्म सीना बसीना का एतबार नहीं है, बल्कि इल्म को लिखा जाएगा। और इसी को अल्लाह तबारक व तआला ने रब अकरम का करम अकमर, करम अकबर से ताबीर किया है। चुनाच बढ़िया, आप इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक, इकरा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम। पढ़िए, आपका रब तो बड़ा करम करने वाला है जिसने कलम के जरिए सिखलाया। आदमी बोलता है हवा में उड़ जाता है, लेकिन जो इंसान लिख जाता है उसके मरने के बाद वो चीज रहती है। और अपना अपना ज़ौक रखने वाला इंसान उस किताब पर तबा आजमाई करता है, उसकी अच्छाई को और उसकी ख़राबी को परखता है और फिर उसके मुताबिक अकीदा आमाल बजा लाता है। इस मुनासिबत से किताब कहकर इल्म शरीयत को या कुरान मजीद के मफहूम को अल्लाह तबारक व तआला ने साबित रखा है ताकि दुनिया वाले को चैलेंज किया जा सके। इस जैसी किताब ले आओ, इस जैसी 10 सूरे ले आओ, इस जैसी 1 सूरे ले आओ, इस जैसी 1 आयत ले आओ। आज तक दुनिया में कोई इंसान ऐसा पैदा नहीं हुआ जो कुरान मुकद्दस जैसी 1 आयत ला सकता हो, और यकीनन क़यामत तक ला नहीं सकता। तो वल किताबिल मुबीन, कसम है किताब मुबीन की। किताब की सिफत मुबीन, रोशन, वादे। इसके मफहूम और इसके माना मतलब बिल्कुल वादे। जिन चीज़ों पर ईमान लाना और जिन चीज़ों पर अमल करना ज़रूरी है कुरान मजीद में उसकी बड़ी वजाहत की गई है। अलबत्ता कुछ ऐसी आयतें हैं जिन्हें आयतें मुतशाबिहात कहा जाता। जिन पर ईमान लाना ज़रूरी है उसके माना के खोद कुरे में पढ़ना जायज़ नहीं है। कहा, जिसका दिल टेढ़ा होता है वो फितना परवरी करने के लिए कुरान मुकद्दस की आयतें मुतशाबिहात के पीछे पढ़ता है, वह अपनी भी आकबत ख़राब करता और दूसरों को फितने के अंदर मुबतला कर देता है। तौहीद के मसाइल को कुरान ने बड़े अच्छे अंदाज़े बयान किया है। अकीदे आखरत को कुरान मजीद ने बड़ी वजाहत से बयान किया है। अकीदे रिसालत को कुरान मजीद ने बड़ी तफसील से बयान किया है। और जिन चीज़ों पर अमल करना ज़रूरी है कुरान उन आमाल के बड़े उमदा अंदाज में तशरी की है, तफसीर बयान की है। कसम है किताब मुबीन की, रोशन किताब यानी कुरान मजीद की। इन्ना जानाहु कुरआनन अरबिया, हमने इस किताब को अरबी कुरान बनाया है। क्यों बनाया? लअल्लकुम तअक्लून, ताकि तुम अकल से काम लो। चूँकि इस कुरान मजीद के अव्वलीन मुखातब जिनके सामने कुरान मुकद्दस को नाजिल किया गया वो मुखातबीन अरबी जबान के मानने वाले और जानने वाले थे,
जिनको अपनी अरबियत पर, अपनी फसाद पर, अपनी बलागत पर, अपनी तलाकत लिसानी पर, अपने बुलक्कर होने पर, अपने उम्दा बोलने पर बड़ा नाश था। तो कुरान ने कहा हमने तुम्हारे सामने अरबी में कुरान मजीद को नाजिल किया। दूसरी बात कि तमाम जबानों में सबसे कामिल जबान अरबी जबान है। अरबी जबान में एक जुमला बोला जाता है उसके अंदर मानी का समंदर पिनहो पोशीदा होता है। तो जितनी भी जबानें हैं उन तमाम जबानों में सबसे मुकम्मल और कामिल जबान क्या है, वो अरबी है। तो कुरान मजीद को अल्लाह ने फरमाया इन्ना जअलनाहु कुरआनन अरबिया, हमने इस कुरान को अरबी जबान में या अरबी कुरान की शक्ल में नाजिल किया है। क्यों? लाल लगुम ताकिलून, ताकि तुम अकल से काम लो। इस आयत करीमा से बहुत से मुफस्सिरीन इस हकीकत को वादे किया है कि अगर कोई इंसान सही मानों में कुरान मजीद से तालीम हासिल करना चाहता है और इसके बयान करदा अकीदों को असर नौ और बेहतरीन अंदाज में जानना और सीखना चाहता है, उसके लिए ज़रूरी है कि अरबी जबान ज़रूर सीखे, ताकि अरबी को, अरबी कुरान को अरबी जबान के ज़रिए से पूरी महारत तामा के साथ समझा जा सके और सीखा जा सके। इस मुनासिबत से कहा गया हमने इस किताब को अरबी कुरान बनाया है ताकि तुम अकल से काम लो और ताकि तुम समझ सको। وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ, यकीनन ये उम्मुल किताब में हमारे पास बुलंद बाला है और हिकमत से लबरेज है। कुरान मजीद जो हमारे पास मौजूद है ये असली नहीं है, ये नकली है। नकली माना जाली नहीं, नकली नोट कहते हैं, नकली है वहाँ जाली होता है, असली और उसके बिलमुकाबिल नकली। इसका माना ये हुआ कि कुरान असल में लोहे महफूज में तहरीर है, वहाँ से नकल किया गया तो नकल करके हमें दिया गया, वरना असल कुरान तो वहाँ मौजूद है। इस माना करके इसे नकली कुरान कहा गया है, जाली की तरह नकली नहीं है बल्कि असली के बिलमुकाबिल नकली। इस माना करके कि वहाँ असल में मौजूद है और वहाँ से नकल किया गया। यकीनन ये हमारे पास उम्मुल किताब, किताब की माँ में मुराद लोहे महफूज में, लालीयुन कुरान की सिफत अली है, कुरान की सिफत एक अली है, अल्लाह की सिफत अल अली है। मोमिन अली भी होता है, कुरान भी अली है और अल्लाह अल अली है। अली का माना क्या होता है? बुलंद बाला, आसमान में इसकी बुलंदी का शोहरा है और सारी कायनात में इसकी रिफत शान का तज़किरा है। साथ साथ कुरान की दूसरी सिफत बताई हकीम, हकीम से मुराद हिकमत, हिकमत से लबरेज किताब है, ऐसी चीज जिसे इंसान काट नहीं सकता। कौरुल हकीम ला यखलु अनिल हिकमा, हकीम दाना की बात हिकमत व दानाई से खाली नहीं होती। तो अल्लाह तबारक व तआला खुद हकीम है, तो अल्लाह ने हिकमत पर मुश्तमल किताब कुरान मजीद को नाजिल किया है, पूरी हिकमत से भरी हुई किताब है। इंसान इसकी जितनी तशरीह करता चला जाए वो कम है। इंसान का इल्मी मकाम घट सकता है लेकिन कुरान मुकद्दस की इल्मी बातें कम नहीं हो सकती हैं। अफनज़रिबु अन्कुम ज़िक्र सफ़हा अन कुंतुम क़ौमन मुसरिफ़ीन, क्या हम तुमसे तुम्हारी याद दहानी करने से सरफ़ नज़र कर ले सिर्फ इस वजह से कि तुम लोग हद से तजावुज़ करने वाले लोग? कुछ लोगों ने कहा कि कुरान पर हम तो ईमान लाने से रहे, फिर उतारने की क्या ज़रूरत है? तो कुरान ने कहा कि तुम मानो ना मानो, कुरान तुम्हें समझाने की कोशिश करता है या कुरान के ज़रिए से रसूल समझाने की कोशिश करते हैं। अगर तुम कुरान मुकद्दस की जिक्र से यानी याद दहानी से फ़ायदा नहीं उठाना चाहते हो तो तुम्हारा मामला है, लेकिन कुरान मजीद को याद दहानी के तौर पर पेश किया गया है और नबी और रसूल को जिम्मेदार बतलाया गया कि कौमों को याद दहानी कराए और याद दहानी कराकर उसके खालिक की मार्फत उसे हासिल करवाएं। इस मुनासिबत से कहा अगर तुम तजावुज़ हद से तजावुज़ करने वाले लोग बन गए, हमारी बातों को मानने के लिए तैयार नहीं हो, अल्लाह के एहसानात को ठुकराने के लिए तैयार हो, रसूल की रसालत के मानने से इनकार करते हो, दुनिया में बेशुमार किस्म की बुराइयाँ करते हो, हद से तजावुज़ कर जाते हैं, इसका यह मतलब नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला तुमको यूं ही छोड़ देगा, बल्कि अल्लाह हुज्जत तमाम करने के लिए तुम्हारे सामने अपने रसूल के ज़रिए से कुरान मजीद पर मुश्तमल या कुरान मजीद की आयत पर मुश्तमल याद दहानी बार बार तुम्हारे सामने पेश करता है। तुम मान लोगे तो अल्हम्दुलिल्लाह,
नहीं मानोगे तो अपना नुकसान करोगे, किसी और का नुकसान नहीं होगा। वकम अरसन्ना मिन नबीन फिल अव्वलीन, और सुनो है मक्का के लोग, अगर तुम लोग सरकशी करते हो, मनमानी करते हो, तुम्हारी इसलाह के लिए कुरान भेजा गया, तुम इसी पर एतराज़ करते हो, तो सुनो तुमसे पहले बहुत सारी कौमें गुजर चुकी हैं, हर कौम में अल्लाह तबारक व तआला ने नबी और रसूल को भेज दिया है, सिर्फ तुम्हारे पास नहीं है। ये अल्लाह तबारक व तआला का दस्तूर है कि अल्लाह ने आलम अरवाह में रोदे अलस्त में सारे इंसानों से अहद पैमान लिया था, अल्लाह की रुबूबियत का अकीदा मनवा लिया था। अब दुनिया में आने के बाद अगर कोई इंसान सबक भूल गया है, उस भूला हुआ सबक को याद कराने के लिए हर दौर में अल्लाह तबारक व तआला ने अम्बिया मुरसलीन को भेजा है। ए मक्का के लोगों, ये कोई नई चीज़ नहीं है कि तुम्हारे पास तुम्ही में से एक रसूल आ गए, बल्कि तुमसे पहले जितनी कौमें, जितनी बस्तियाँ, जितने ज़माने गुजर चुके हैं, उन तमाम में हमारी जानिब से नबी और रसूल आ चुके हैं। वकम अरसन्ना मिन नबी इन फिल अव्वलीन, पहले लोगों में कितने नबी दुनिया में आ चुके हैं, कितने नबियों को हम दुनिया में भेज चुके हैं पहले लोगों में। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से सिलसिला शुरू हुआ और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक पहुँचा और फिर अख़ीर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने ख़ातिमुल अंबिया बनाकर पेश कर दिया। फ़हलकना अशद्द मिन वमा यातीहिम मिन नबीन इल्ला कानू बिही यस्तहज़ून, कोई नबी इनके पास नहीं आए मगर इन लोगों ने उनके साथ इस्तेहज़ा का बर्ताव किया। यानी हर दौर में नबी आते रहे और हर दौर में लोगों ने नबियों की मुखालफत की, उनका मजाक उड़ाया। अगर मक्का के लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाते हैं तो कोई नई बात नहीं है, इससे पहले लोगों ने मजाक उड़ाया है। लेकिन मजाक उड़ाने वाले जिल्लत और खारी से दो चार हुए और अम्बिया मुरसलीन कामयाबी और कामरानी से हमकिनार हो गए। इसी तरीके से अगर कोई इंसान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इन पर ईमान लाने वालों का मजाक उड़ाता है तो वह अच्छी तरह जान ले, मजाक उड़ाने के नतीजे में तुम अपने आप को अल्लाह के अजाब से बचा नहीं सकते हो। सुधर गए तो अल्हम्दुलिल्लाह, और अगर नहीं सुधरे तो तुम्हारी तबाही और बर्बादी तुम्हारी मुकद्दर बना दी गई है। फ़अहलकना अशद्द मिनहुम बदशा वमदा मसलुल अव्वलीन, हमने उनको हलाक कर दिया। अशद्द मिनहुम बदशा, जो इनसे ज्यादा ताकत और कुव्वत वाले थे। मुराद क्या है? मक्का के लोगों के पास आबादी कम है, इनका हाइट भी कम हो गया, इनका डील डोल में कमी आ गई। इससे पहले लोग बड़े लंबे तरंगे हुआ करते थे, तार और खजूर की तरह लंबे लंबे इंसान भी हुआ करते थे, ताकत व तवानाई अपनी मिसाल आप रखते थे। अल्लती लम युखलक मिस्लुहा फिल बिलाद, क्या ऐसी मखलूक पैदा की गई कि उस जैसी दूसरी मखलूक पैदा ही नहीं की गई। कौमियात के तस्किरा करते हुए कुरान ने कहा, जब आफत समावी ने और तेंद तुंद हवा की झोंकों ने इनको लपेट लिया, अपने लपेट में लिया, इन्हें इस तरह पछाड़ दिया, कान नहुम आजाज नखलिन खाविया, गोया जड़ से उखाड़िए खजूर, उखाड़े हुए खजूर के दरख्त हैं। अंदाजा लगाइए, इतनी ताकतवर कौम को अल्लाह ने तबाह बर्बाद कर दिया। कौम समूद पत्थर काट देते, संग तराशी में महारत रख देते, पहाड़ काट काट के बेहतरीन महल्लात बना देते, उसके अंदर रास्ते तामीर करते थे। उस कौम पर भी अल्लाह तबारक व तआला का अज़ाब आया। हुकूमत इख्तदार के एतबार से फिरौन से बड़ा कोई बादशाह नहीं गुजरा, उसकी ताकत और तवानाई का प्रचार हर जगह है। लेकिन जब उसने मनमानी की तो अल्लाह तबारक व तआला ने मामूली पानी से उसे तबाह बर्बाद कर दिया। नमरूद की हुक्मरानी बड़ी मुसल्लम है, दूर दूर तक फैली हुई है, बड़े हुक्मरानों में इनका नाम आता है। लेकिन एक लंगड़ा मच्छर थे, उसके दिमाग खराब कर दिया और सुबह शाम जूते की बारिश उनके सर पे करा दिया और उस तरह उसकी तबाही और बर्बादी मुकद्दर कर दी गई वगैरह दाली। तो कहाँ कितनी कौमें गुजर चुकी जो इनसे ज़्यादा मजबूत थी, जिनके पास ज़्यादा ताकत थी, जिनके पास अफराद भी ज़्यादा थे, लेकिन जब उन्हें हलाक किया गया तो न ताकत उसकी काम आई, न जत्था उसका काम आया, न दौलत उसकी काम आई। कारून का खजाना कारून लेके जा रहा है और हदीस रसूल के मुताबिक धसते ही चला जा रहा है। शद्दाद ने जन्नत बनाई आराम और सुकून से रहने के लिए, शद्दाद को उसकी जन्नत में दाखिले पर पाबंदी लगी, एक पांव दाखिल हुआ एक पांव बाहर है, दरवाजे पर मलकुल मौत ने उसकी रूह कब्ज कर ली, इस तरह महरूम कर दिया गया, बेशुमार लोगों को तबाही के घाट उतार दिया गया। तो कहा, तुमसे ज़्यादा ताकतवर भी थे, तुमसे ज़्यादा माल दौलत भी थे, तुमसे ज़्यादा लंबे तड़ंगे भी थे, तुमसे ज़्यादा अफराद भी उनकी ज़्यादा थे। फिर क्या हुआ?
अल्लाह ने कहा हमने उनको हलाक कर दिया। वमदा मसलुल अव्वलीन, और पहलों के मिसालें, पहलों की मिसालें तुम्हारे सामने तो गुजर चुकी हैं। कौम आद हो, कौम समूद हो, कौम नूह हो, कौम मूसा हो, या इस तरह से दिगर कौमों का तस्किरा कुरान मजीद ने जगह जगह पर किया। कहा इन लोगों पर अल्लाह तबारक व तआला का अज़ाब आया, और जब अल्लाह का अज़ाब आया तो न इनकी शक्ति बचा सकी, न इनकी ताकत बचा सकी, न अफरादी कुव्वत बचा सके, और न इनकी दौलत कुछ काम आई, और न इनके दोस्त अहबाब मिलने जुलने वाले साहब इकतदार इनके मदद को पहुंच सके। इसलिए मक्का के लोगों सुन लो, अगर तुम हमारे रसूल की मुखालफत करते हो तो गुदस्ता कौमों की तरह तुम ताकतवर भी नहीं हो, तुम्हारे पास अफराद भी ज़्यादा नहीं है, तुम्हारे पास दौलत की कसरत और बहतात भी नहीं है, और तुम्हारे पास उतनी शान और शौकत भी नहीं है, उसके बावजूद तुम मुखालफत करते हो। तो सुन लो, पहले बड़ी बड़ी कौमों को तबाह करना अल्लाह के लिए आसान था, तुम्हारा मामला क्या होगा? इसलिए अल्लाह के अदाब से बचने के लिए तैयार हो जाओ, और जो नबी तुम्हारे सामने हमारा पैगाम सुनाते हैं उस पैगाम को कबूल कर लो। अल्लाह हमें और आपको, जुमला मुसलमानों को किताब सुन्नत की रोशनी में हकीकत हाल समझने, समझाने, और उसी मुनासबत से अकीदा अमाल बजा लाने की तौफीक मरम्मत फरमाए। आमीन।